हमिंग बर्ड, जिसे हम हिंदी में गुंजन पक्षी भी कहते हैं, वह विश्व की सबसे छोटी चिड़िया है। उनमें से नर की लंबाई सिर्फ 5.7 सेंटीमीटर और वजन मात्र 1.6 ग्राम होता है। हमिंग बर्ड की चोंच आगे से थोड़ी मुड़ी हुई और लचीली होती है। इनकी जीभ काफ़ी लंबी और डब्ल्यू आकार में 2 भागों में बटी होती है। हमिंग बर्ड फूलों का रस पीते समय 22 से 72 बार अपने पंख फड़फड़ाते हुए हवा में एक ही जगह उड़ती रहती है। यह 60 से 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकती है और यह अपने शरीर के वजन का 50% तक खाना खा लेती है।